दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल RB LED सॉल्यूशंस में। देखिए आज हमारे पास आई है 400 वाट की ये फ्लूड लाइट आई है, जो कि लोकल में है, तो कोई नाम प्रिंट नहीं हुआ है, सिर्फ ये 400 वाट और IP66 लिखा हुआ है। तो हम इसको चेक करते हैं इसमें क्या समस्या है क्या नहीं है, तो देखते हैं। चलिए इसमें देखिए हम चेक कर रहे हैं तो हमारे 2 पैनल चल रहे हैं, 2 नहीं चल रहे हैं, जिसका हम देखते हैं। चलिए क्या कर सकते हैं, ठीक है, आइए देखते हैं। चलिए हम इसको अनबॉक्स करते हैं, खोल के देखते हैं। स्क्रू ड्राइवर की मदद से, इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर है मेरे पास, उससे मैं खोल के देखते हैं। जैसा कि मैंने सारे स्क्रू को खोल लिया है, अब हम इस निकालते हैं, फिर देखते हैं। ये इसका रिफ्लेक्टर है, इसको भी खोलेंगे। देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल लिया है और हम आपको दिखाते हैं इस प्लेट में क्या समस्या है। तो देखिए दोस्तों कि जैसे हमको ये ब्लैक डॉट दिखाई दे रहे हैं, ये हमारी प्लेट यहाँ पे ये सारी ये प्लेट्स LED इनकी ख़राब हो चुकी है, तो ये अब प्लेट्स चेंज ही करनी पड़ेगी। फिर भी हम एक बार इसको शॉर्ट्स करके देखते हैं, अगर काम करता है तो ठीक है, अदरवाइज नहीं तो हमको प्लेट ही चेंज करनी पड़ेगी। चलिए देखते हैं, ट्राई कर। देखिए हमने इनको शॉर्ट कर लिया, ये देखिए हमारा चेक करके। तो ये देखिए हमारा दूरवादर वाला पैनल जल चुका, लेकिन ये पैनल में ज़्यादा ही LED ख़राब है, तो इसलिए ये काम नहीं है, तो इसका हमको फिर ये चेंज भी करना पड़ेगा। तो देखते हैं, चलिए देखते हैं क्या। अब हम इसको खोलते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, हमने इसको लिया है, अब हम इसके पीछे एप्सन पेस्ट लगाएंगे। जो इसमें लगा था वो वाला, देखिए इसको सभी को सही से पूरी इसमें लगा लेंगे ठीक से। चलिए हम लोग लगाते हैं इसको। चलिए अब हम इसको सोल्ड करते हैं। देखिए हमने सारी सोल्ड कर दी हैं, अब हम इनको चेक करेंगे, क्योंकि हमने पीछे वाला भी पैनल खोला के सारे अलग अलग टाइप के लगे हुए थे, तो अब हम इनको चेक करेंगे हमारा जल रहा है ठीक है कि नहीं। हमारी लाइट ब्लिंक मतलब चलने लगी, ग्लो करने लगी, तो हम इसको फिक्स कर देंगे, इसके शीशे को कस देंगे, फिर आपको चेक कराते हैं दोस्तों। तो हम इसको शीशे को कसते हैं, फिक्स करते हैं। दोस्तों हमने ये देखिए ये फिक्स कर लिया है, कस लिया है इसके गिलास को। हम आइए चेक करते हैं कि हमारी लाइट कैसी जल रही है। हाँ, हमारी लाइट बन गई है, ओके थी। तो इसमें दोस्तों एडाप्टर भी 2 ख़राब थे और प्लेट भी ख़राब थी।